Hello students, in the lecture number 3 we are going to discuss some important terms in waves. लेक्चर नंबर 3 में कुछ हम ऐसी टर्म्स को डिस्कस करने जा रहे हैं वेव्स के अंदर जो हमें काफ़ी हेल्पफुल होंगी. तो लेट अस स्टार्ट वेव्स important terms. The first term is amplitude. Well, students, if you take a pendulum and you displace the pendulum from its rest position, that is called mean position. And when you displace the pendulum from its mean position, then students, the maximum displacement from the mean position is called amplitude. Means amplitude is the maximum displacement of the particle from the mean position. For example, if you just take this earphone, ये बॉब है, इमेजिन कीजिए ये बॉब है पेंडुलम का, एंड इसको मैं डिस्प्लेस करता हूँ. इफ़ आई डिस्प्लेस इट राइट, तो आप देखेंगे कि ये मीन पोजीशन से ये मैक्सिमम जितना डिस्प्लेस कर रहा है, मैक्सिमम जितना ये मीन पोजीशन से डिस्प्लेस कर रहा है, वो इसका क्या कहलाएगा? एम्पलीट्यूड. दैट इज कॉल्ड व्हाट? Amplitude. So amplitude is the maximum displacement of the particle from mean position. एक बार मैं फिर से आपको बताता हूँ. ये देखिए ये mean position है, ठीक है. अब मैं इसको displace करता हूँ like this. So it's going to and fro. The maximum displacement of the particle from mean position is called amplitude. So it's not a big deal. सिंपल सी डेफिनेशन है, पार्टिकल की मीन पोजीशन से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट. जैसे ये एक पेंडुलम है, ये इतना डिस्प्लेस हुआ टुवर्ड्स वन एंड एंड टुवर्ड्स, इसको बोलते हैं एक्सट्रीम, E1 E2. दिस इज मीन पोजीशन. तो ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, तो दिस इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड. मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ अ पार्टिकल फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन, फ्रॉम its mean position, that is called amplitude. Hope this definition is crystal clear. अब हम second definition पे चलते हैं. Well students, the definition is displayed. A wavelength lambda. What is this? It is equal to distance traveled by the particle. It is equal to distance traveled by the particle during which any one of the, या particle रहने भी दो, it is equal to the distance traveled by the during which any one of the particle, then दी भी उड़ा दो, it is equal to distance traveled right during which any one of the particle completes one vibration. मतलब क्या है बॉस, जब पार्टिकल ट्रेवल करेगा
आई मीन वन वाइब्रेशन कंप्लीट करेगा, जितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, दैट इज कॉल्ड व्हाट, दैट इज कॉल्ड ए वेवलेंथ, दैट इज कॉल्ड वेवलेंथ। एक और डेफिनेशन भी है, बड़ा सिंपल डेफिनेशन है जो सबको अच्छी लगती है। इट इज द डिस्टेंस बिटवीन द टू consecutive crests. It is the distance between the two consecutive crests. अगर आप एडिशन करना चाहो चेंज, तो और आप ट्रफ भी ले सकते हो, between the two trough or two crests, that is called what? Wavelength. That is called what? Wavelength. एक और डेफिनेशन भी है, चलो मैं इसको वाइप आउट करता हूं पहले। वेल, वेवलेंथ इज ऑल्सो द डिस्टेंस बिटवीन टू कॉन्जिक्यूटिव compressions or two consecutive rarefications. So dear students, this is also called wavelength. Consecutive compressions or rarefactions, मतलब compressions and rarefications. हिंदी में compressions को बोलते हैं, पंजाबी हिंदी में बोलते हैं संघनता, और rarefications को बोलते हैं विरलता. Whatever I know I am telling you. So wavelength is having three definition. The first definition, it is the distance traveled by a particle during which the vibrating particle completes one complete vibration, and it is also equal to the distance between the two consecutive crests or trough, or it is also equal to the distance between two consecutive compressions or rarefactions. So students, first I have told you amplitude, and second I told you wavelength. बिगनर्स के लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, लेकिन जब हम काफ़ी मास्टर हो जाते हैं तो फिर ऐसे लगता है ये बड़ा सिंपल है। बिल्कुल कुछ भी टफ नहीं है। होप इट इज़ क्लियर। सो आगे चलते हैं। ये जो कंप्रेशंस हैं स्टूडेंट्स, ये बनती हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में, और जो क्रेस्ट ट्रफ वो बनती हैं ट्रांसवर्स वेव्स में। अब आगे हम करते हैं फ्रीक्वेंसी। वेल स्टूडेंट्स, आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन ऑफ ए पार्टिकल। इसको हम दो सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको न्यू बोलते हैं और इसको एन। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन ऑफ ए पार्टिकल इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ वाइब्रेशंस कंप्लीटेड बाय अ पार्टिकल इन 1 सेकेंड। यानी 1 सेकेंड में कितनी वाइब्रेशंस पार्टिकल कंप्लीट करता है उसको हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। यानी कि 10 वाइब्रेशंस अगर 1 सेकेंड में कंप्लीट करता है तो हम इसकी फ्रीक्वेंसी 10 हर्ट्ज बोलेंगे। 5 तो 5, 2 तो 2। मीन्स 1 सेकेंड में पार्टिकल्स कितनी बार वाइब्रेट करता है, दैट इज कॉल्ड व्हाट?
दैट इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. अब जैसे ये, चलो देसी एग्जाम्पल दे रहा हूँ. ये मेरे पास एक ये ऑसिलेट कर रहा है ये, ठीक है ना. तो 1 सेकंड में देखते हैं, अरे 1 सेकंड में तो ये एक ही बार हाफ ही किया है, तो हाफ फ्रीक्वेंसी, राइट. ओके, तो नंबर ऑफ वाइब्रेशंस per second in 1 second is called, completed by a particle is called frequency, or it is also number of complete wavelengths traversed in 1 second. Number of complete wavelength traversed in 1 second. तो number of complete wavelengths in traversed in 1 second, that is also called frequency, and its unit is what? Hertz, H-E-R-T-Z, hertz, or it is measured as per second. So students, frequency क्या है? Frequency है vibrations of a particle, complete vibration of particle, कितनी per second, that is called frequency. Number of vibrations complete by a particle in 1 second, that is called frequency. A number of wavelengths traversed. Some people ask me, what is the meaning of traversed? Traversed means 1 second में कितनी waves निकल गई, that is called frequency. Okay, एक तरह की आपकी वीडियो बुक बनती जा रही है, नोट्स के नोट्स, वीडियो की वीडियो, मतलब दिस इज कॉल्ड अ वीडियो बुक बाय योर विपिन सर. आगे चले, यूनिट्स भी इसके हो गए, हर्ट्स. अब आगे निकलते हैं. वेल स्टूडेंट्स, अ वेरी सिंपल डेफिनेशन. एक चीज बताऊं आपको, ये सिंपल, ये टफ कुछ नहीं होता. जो चीज़ समझ आ जाए वो सिंपल हो जाती है, जो चीज़ ना समझ आए वो टफ हो जाती है. इंटरनेट का, यूट्यूब का, ऑनलाइन का एक एडवांटेज है कि आप अपने कंफर्ट जोन में बैठ के समझ सकते हो. अब टाइम पीरियड क्या है? इट्स कैपिटल टी ऑफ वाइब्रेशन ऑफ ए पार्टिकल इज डिफाइंड एज द टाइम टेकन बाय द पार्टिकल टू कंप्लीट वन वाइब्रेशन इन अबाउट इट्स मीन पोजिशन. मीन्स टाइम पीरियड क्या है? जब पार्टिकल, क्या है स्टूडेंट्स टाइम पीरियड? जब पार्टिकल कंप्लीट वन वाइब्रेशन करेगा, पार्टिकल कंप्लीट वन वाइब्रेशन करेगा अबाउट इट्स मीन पोजीशन, दैट इज कॉल्ड टाइम पीरियड. या इट इज द टाइम टेकन बाय द वेव to travel a distance equal to wavelength. Means it is also equal to the time taken by the particle to travel a distance, या time taken by the wave to travel a distance equal to wavelength. तो obviously reciprocal of frequency, या 1 upon t is equal to n or nt equal to 1. Means frequency into time period is equal to 1, right? तो ये एक कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपसे शेयर किया, दैट इज टाइम पीरियड. अब मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूँ. ये ना छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट हैं. आपको सच बताएं, मैं पढ़ाई फर्स्ट टाइम रहा हूँ, नहीं तो जब हम +1 की क्लास लेते हैं ऑफलाइन तो बच्चों को बोलते हैं बेटा पढ़ के आ जाना, टाइम पीरियड, वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी. तो बच्चे पढ़ाते हैं, बस ठीक है. लेकिन सिंस आई एम मेकिंग टोटल वीडियोग्राफी ऑफ फिजिक्स,
ऑन द विपिन शर्मा फिजिक्स चैनल। एंड तो फिर मैंने कहा चलने देते हैं, हर चीज़ बताते हैं आपको। और बेस्ट वे टू यूज़ माई चैनल इज़ प्लेलिस्ट। ये वेव्स के प्लेलिस्ट में जाओ, जाके सारी की सीक्वेंस वाइज वीडियोस देखो। लेक्चर 3 मैंने यहाँ डाल दिया है। अब धीरे धीरे सीखते हैं यार, है ना। मतलब हम भी आपकी तरह ही होते हैं, अब हर रोज़ कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। वैसे तो ये एक हम्बल्ड होके बंदा बोलता था यार हम रोज़ कुछ ना कुछ सीखते हैं बस। हाँ ना, सीखते हैं, इसमें गलत भी क्या है। चले आगे, लेट्स गो विद द, आपको एक नई चीज़ बताता हूँ। चलो, पल्स। जब मैं पढ़ता होता था तो मैं बोलता था, हमारे सर बोलते थे कंसिडर ए वेव पल्स। तो मैं पूछता था पल्स ये वाली नहीं, दाल को भी पल्स बोलते हैं। इंग्लिश के ना किसी भी शब्द का, किसी भी वर्ड का कोई मीनिंग नहीं होता, उसका यूजेस होता है। जैसे आई सॉ और सॉ, आई सॉ और सॉ इन ए सॉ दैट कुड नॉट सॉ। अब बोलेंगे सर ये क्या बोल गए आप? SAW सॉ, आरा, सा मिला, सा देखना, सा काटना। चले, अब ये पल्स वो पल्स नहीं है। चलते हैं, मैं इसको रब करता हूँ, फिर अगली डेफिनेशन, 5th डेफिनेशन आपको बताता हूँ। ये 4th थी। वेव पल्स, इट इज अ शॉर्ट वेव produced in a medium when the disturbance is created for a short time. आप ईमानदारी से बोलना कि ये फर्स्ट टाइम सीख रही हो कि पहले पता था। शॉर्ट वेव, गिटार, मुझे म्यूजिक का बहुत शौक है तो मैं म्यूजिक की बात करता हूँ। गिटार की स्ट्रिंग टिंग, हल्का सा टिंग, क्या है? पल्स। हमारे रुड़की में एक सीनियर सर थे, पीके गर्ग। तो वो एक बड़ी लंबी जर्नी करके आए। उन्होंने पहले +1 किया, +2 किया, फिर उन्होंने BSc किया। BSc करके उन्होंने IIT क्रैक किया। तो जब वो हमारे साथ बात करते थे, हम बोलते सर क्या जर्नी है आपकी, मज़ेदार, आपको तो बहुत। अरे मियाँ, आप अलीगढ़ में ऐसे बोलते होंगे। ऐसा है, घर में बैठे थे हम, हमारे फूफू जी आए और बोले हे पीके तुम क्या BSc किए हैं? बस IIT किया था। तो हमको उसी वक्त पल्स आ गई भैया। कहा गई? पल्स आ गई। तो बस भैया लग गए, हम किताबों को चिपक गए और फोड़ डाला IIT। अब मुझे समझ आया वो पल्स टेम्परेरी गुस्सा, टेम्परेरी हलचल। कभी कभी आपको नहीं पल्स आती, कुछ बोल दे कोई, ए तुम जिंदगी में कुछ नहीं कर सकते हो, तुम बेकार इंसान हो, तेरी ऐसी की तैसी, तूने कैसे मेरे को बोल दिया। क्या आ गई? पल्स। पल्स क्या है? जब हम शॉर्ट टाइम के लिए स्ट्रिंग को प्लग करें, टिंग, दैट इज पल्स, वेव पल्स, दैट इज कॉल्ड वेव पल्स। तो अक्सर क्या होता है, अब बोलते हैं यार एक वेव पल्स है। अब वेव तो पता है, वेव लेंथ भी पता है, फ्रीक्वेंसी भी पता है, लेकिन जब हम वेव पल्स की बात करते हैं ना, एज्यूम कर लेते हैं कि होता होगा कुछ, बट अब पता लगा वेव पल्स क्या है। इट इज अ शॉर्ट वेव प्रोड्यूस्ड इन a medium when the disturbance is created for a short time
थोड़े से समय के लिए अगर हम एक हलचल पैदा कर दें, उसको क्या बोलते हैं बाबू मशाई? वेव पल्स बोलते हैं। जे ਅਸੀਂ ਵਾਤਾਵਰਣ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਸਟ੍ਰਿੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸ ਨੂੰ ਜਨਰੇਟ ਕਰ ਦਈਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਲਾਏਗੀ? वेव पल्स कहलाएगी। क्या कहलाएगी? वेव पल्स। होप इट इज क्लियर। अब आती है वेव ट्रेन। ये भी हम लोग बड़ा यूज करते हैं। कंसिडर ए वेव ट्रेन। अब ट्रेन का मतलब क्या है? एक बोगी के पीछे पीछे हो जा बालमा मेरी रेलगड्डी आई। वो लगाते नहीं, एक के पीछे पकड़ के छुक छुक छुक, है ना? तो वो रेलगाड़ी बनाते हैं। तो हमारे पंजाब में तो बड़ी वो शादियों में एक दूसरे के पीछे ऐसे पकड़ के वो लेडी संगीत में, जेंट संगीत, लेडी संगीत। तो वो वेव ट्रेन्स क्या है? मतलब एक पल्स के बाद दूसरी पल्स के बाद तीसरी पल्स के बाद चौथी पल्स मीन्स जब पल्स आफ्टर पल्स टिंग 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 टिंग, दैट इज कॉल्ड wave train. Is it clear? It is simple. It is so simple, not so simple. So simple. So ये भैया वेव ट्रेन हो गई। दिस was definition number 5. अब हम चलते हैं जानी डेफिनेशन नंबर, दिस वाज डेफिनेशन नंबर 6। अब हम चलते हैं डेफिनेशन नंबर 7, दैट इज वेव फ्रंट। ओके, वेल स्टूडेंट्स, नाउ वेव फ्रंट। हेडलाइन डाल दें यार, मैंने इतनी मेहनत करके ये सारा बनाया है, हेडलाइन तो डालना जरूरी है। वेव फ्रंट ये है डेफिनेशन नंबर। अब इसको डेफिनेशन नहीं बोले यार, पूरा एक्सप्लेनेशन चल रहा है एक तरह का ब्रीफ में। सबसे पहले तो आप ध्यान से देखो, मैंने इस तरफ ये गोल गोल सर्कुलर डॉटेड ट्रैक्स बनाए हैं और इस तरफ ये स्ट्रेट लाइंस है। पहले हम इसकी बात करते हैं, फिगर ए की बात करते हैं। तो यहां एक पॉइंट सोर्स है। अब इस पॉइंट सोर्स से बहुत सारी डिस्टर्बेंसेस ट्रेवल होंगी, और जब वो डिस्टर्बेंसेस ट्रेवल होंगी तो वेव फ्रंट बन जाता है। अगर आप स्टिल पॉन्ड ऑफ वाटर के किनारे खड़े हो जाओ और कंकर लेके, पत्थर लेके, छोटा सा टुकड़ा, किसी के नहीं मारना, पानी में ऐसे है ना, तो आप देखेंगे पानी में क्या पैदा हो जाते हैं? रिपल्स। क्या पैदा हो जाते हैं? रिपल्स। वो जो रिपल ट्रेवल करते हैं ऐसे से, छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर और बड़ा फिर और बड़ा, वो कुछ भी नहीं है, वो है वेव फ्रंट। वेव फ्रंट is a line or a source or surface. Wavefront is a line or surface on which the disturbance has the same phase. Same phase, opposite phase, same phase. मैं स्लो करता हूं। phase, same phase at all points. अगर वो source, if the source is periodic,
मतलब एक पत्थर फेंका, थोड़ी देर बाद दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, एंड सो ऑन, फर्स्ट स्टोन, सेकंड स्टोन, थर्ड स्टोन, दैट इज produces a successive wave fronts. That is producing successive wave fronts. How's it? एंड ये एक जैसे शेप के होंगे, सर्कुलर, और जैसे जैसे रेडियस बड़ा होता जाएगा ये प्लेन हो जाएंगे. अब वेव फ्रंट के ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करके परपेंडिकुलर नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, उसको अपन बोलते हैं रे. दैट इज कॉल्ड रे. दैट इज कॉल्ड रे. तो वेव फ्रंट क्या है? क्लियर. प्लेन सोर्स क्या है? क्लियर. वेव फ्रंट इज अ लाइन और अ सरफेस ऑन विच the disturbance has the same phase at all points. If the source is periodic, it produces a succession of wave front, all the same shape, all of the same shape. Hope it is clear. तो स्टूडेंट्स ये कुछ 8 डेफिनेशंस हैं जो मैंने आपको बताई हैं. लेक्चर नंबर 4 में मैं आपको वेव फंक्शन, हार्मोनिक वेव्स, द वेव इक्वेशन, वेव वेलोसिटी, इसके ऊपर लेक्चर डालूंगा. तो ये 30 मिनट्स के अप्रॉक्सीमेट, 27 मिनट्स वॉट एवर इट इज़, इसका लेंथ का लेक्चर है. स्टूडेंट्स, नाउ लेक्चर ख़त्म होने के बाद मैं बात करता हूँ, पहले नहीं, ऐसे सीधा टॉपिक्स में चले. आपको फिज़िक्स पढ़ना कैसा लग रहा है मेरे से ज़रूर व्हाट्सएप कीजिए 9814121996. और मेरे से बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर आपका कोई ऐप भी है? हाँ, मेरा ऐप है टॉप रैंकर, TOPRANKR.com. इस पे आप जाके मल्टीपल चॉइस MCQs कर सकते हो, प्रैक्टिस फुल ईयर सेशन आप ले सकते हो. और एक गुड न्यूज़ है नीट के स्टूडेंट्स के लिए, फरवरी 1 से 90 डेज़ का हमारा क्रैश कोर्स अवेलेबल हो गया है, और जिसकी फ़ीस ओनली 1000, जिसमें वो PCB करेंगे एंड पूरी प्रैक्टिस लेंगे. राइट. तो दैट्स इट स्टूडेंट्स. हियर वी गो विद द concept of waves, some total in all 7 definitions till wavefront. So we have done amplitude, we have done frequency, we have done time period, we have done pulse, okay, and we have done the wave train, and then wave front, wave length. तो ये सारी की सारी, एम्पलीट्यूड 1 हुआ, वेव लेंथ 2 हुआ, फ्रीक्वेंसी 3 हुआ, टाइम पीरियड 4 हुआ, वेव पल्स 5 हुआ, वेव ट्रेन 7 हुआ, एंड वेव फ्रंट 8. तो ये 8 definitions I have done with you. Stay connected with the Vipin Sharma Physics channel. Daily approximately 5 o'clock आपको ये लेक्चर मिलता जाएगा. आज थोड़ा लेट हो गया, 5:35. Anyway, thank you. Stay connected. Hey, सुनो, अपने फ्रेंड्स को बता दो ना यार. और पूरे ईयर्स के लिए टॉप रैंकर को डाउनलोड कीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से. एंड दैट्स इट. किसी को कोई प्रॉब्लम है तो मुझसे डिस्कस कर सकते हैं. बाय. सी यू टुमारो विद वेव. जाओ, जाने दो भाई, तभी कल आएंगे. थैंक यू. बाय. गॉड ब्लेस यू. लव यू ऑल.